अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ जवाद फ्रॉम गेम्स एंड गैजेट्स। आज की इस वीडियो में हम विज़िट करने वाले हैं डड्डू चार्जर गेमिंग स्टोर पे और वहाँ एक बहुत ही ज़बरदस्त पीसी बिल्ड करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बताता चलूँ कि बहुत से लोगों ने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें ताकि हमें नेक्स्ट आने वाली वीडियो के लिए मोटिवेशन मिल सके। वालेकुम। आज हम जो बिल्ड कर रहे हैं ये i7 13 जनरेशन की बिल्ड है Z790 के साथ और 3080 इसमें लगेगा। तकरीबन 5 लाख रुपए की बिल्ड है। XPG का केस है। कंप्लीट स्पेक्स बताऊंगा क्या क्या लगा रहे हैं, साथ साथ हम बिल्ड भी रेडी कर रहे हैं। बाकी भाई के आपके चैनल का नाम फिर बोलिए। गेम्स एंड गैजेट्स। गेम्स एंड गैजेट्स गेम्स एंड गैजेट्स चैनल के ऊपर आप ये वीडियो देख रहे हो। आज डड्डू चार्जर पे वीडियो नहीं आई क्योंकि हम बिजी हैं, तो हम इधर इसको निपटा देंगे। ये मैं अच्छा बाय द वे इसके बोर्ड हम जो लगा रहे हैं ये है Z790 प्राइम वाईफाई। तकरीबन 1,10,000 रुपये का ये मदरबोर्ड है, ये हम इसमें लगा रहे हैं। और उसके साथ इसके अंदर जो NVMe लगाई है वो हमने लगाई है 990 7450 MB स्पीड के साथ आती है। 37,500 इसकी प्राइस है। और तीसरी चीज़ जो इसमें हमने रैम लगाई है वो 5600 MHz DDR5 कॉर्सर वेंजेंस। वैसे तो ये मेरी परचेज 40 प्लस थी, बट इनको मैंने 35,000 में दिया। लास्ट पीस था, कम प्राइस में दे दिया। और ये ऑलमोस्ट बोर्ड रेडी है। उसके बाद केस हम लगाएंगे XPG बैटल क्रूजर जो एक वक्त में 42,000 का था, बट अब ये 30,000 का हमने सेल किया। लास्ट में था ये भी, और बड़ा अच्छा केस है। बिल्ड क्वालिटी वाइज ऊपर टेम्पर्ड है, साइड टेम्पर्ड, बल सब चारों साइड टेम्पर्ड ग्लास है। 4 RGB फैंस के साथ आता है जो कि सिंक भी हो जाएंगे। उसके बाद जो कार्ड लगाएंगे हम इसमें या तो 3080 MSI वेंटस या फिर सुप्रीम एक्स लगाएंगे। 3080 का डिसाइड चल रहा है, 20,000 का डिफरेंस है। ये MSI वेंटस वैसे हो सकते हैं लगा लें क्योंकि इनको इतना ज़्यादा आवर जो है बत्तियाँ शत्तियाँ का शौक नहीं है। ये वर्किंग के लिए पीसी ले रहे हैं। और हमारे जो मोस्टली बड़े पीसी बनते हैं 5 लाख 7 लाख 10 लाख 15 लाख, वो गेमिंग के लिए कम ही होते हैं। ज़्यादातर वही लोग हैं जो फ्रीलांसर हैं, कोई ना कोई काम करते हैं, जो आपकी तरह पैसे ज़्यादा नहीं करते। बाकी गेमिंग के लिए पीसी बनाएं, एक दफ़ा पहले काम तो कर लें। और अभी इसको बिल्ड करते हैं। बोर्ड मैंने ऑलमोस्ट बिल्ड कर लिया है, जल्दी में है क्योंकि वो भी जल्दी में गुजरांवाला से आए हुए हैं, तो मैं ज़्यादा डिले नहीं करना चाहता। तो रैपर चढ़ा हुआ बाद में उतारेंगे, ठीक है। शीशे वीशे मैंने उतार दिए क्योंकि सारे शीशे टूट ना जाएं। ये अंदर इसके एयर डस्ट प्रूफ फिल्टर भी है और 360 ml का कूलर इसमें लग जाता है। देखते हैं अगर ऊपर लगता है तो ऊपर लगाते हैं, वरना नीचे लगा देंगे। यार कूलर थे ना वाइट वाला लियानली का, अच्छा लिक्विड कूलर बताना भूल गया, हम लियानली गाला हेड लगा रहे हैं। लियानली गाला हेड जो है बहुत प्रीमियम कूलर में से एक आता है और प्राइस भी मिड रेंज की है, बहुत ओवर प्राइस भी नहीं है और बहुत सस्ता भी नहीं है। अभी इसकी प्राइस 49,500 चल रही है। और हमने वैसे भी इनको जो भाई को 46 का दिया है क्योंकि इसमें कॉस्टिंग मेरी थोड़ी अच्छी थी। तो आप भी जब शॉप पे आएंगे तो जो पॉसिबल डिस्काउंट होगा वो मोस्टली मैं कर देता हूँ, क्योंकि वीडियो के जो रेट्स हैं वो मुझे नहीं पता आप ये वीडियो कब देख रहे हैं, ऊपर नीचे हो जाती है, कभी ज़्यादा कभी कम। वाइट कलर का है पूरा कूलर, लिक्विड लियानली गाला हेड 360, और इसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी होती है। और ये सबसे प्यारा कूलर इस केस के साथ यही लगता है क्योंकि ये केस भी सिल्वर वाइट है, कूलर भी सिल्वर वाइट है, और इनका मदरबोर्ड भी सिल्वर वाइट है। पूरी एक थीम जो है ना वो बड़ी अच्छी सेट होती है, बिल्कुल उसका पीछे बनेगा।
लगा दो, फैन को लगा के वो कर दो। तार तो नहीं काट पता हाँ तो भाई बिल्ड तकरीबन कंप्लीट हो चुकी है। 3080 इसके अंदर लगाया है। कूलर हमने ऊपर इसका कूलर थोड़ा नीचे लगता है, लेकिन वो वाइट है तो बड़ा प्यारा लग रहा है। और ऑलमोस्ट कंप्लीटेड है। मैं आपको पीछे वायर भी दिखाता हूँ। भाई वायर तो बड़ी मेहनत की है हमने। बिजली गई थी, वो गेटा हमने इधर ही ज़ाया की है। अगर बिजली ना गई होती तो तारे आपकी पीछे सेट ना होते, वो हमने अच्छी सेट कर। ये चेक करें तारे, ठीक है, सारी प्रॉपर बांधी है। ये 2 तारे रहेगी, इसको मैं बांध दूंगा। पहले हम जरा इसको लगा लें उसके अंदर, ग्राफिक कार्ड के अंदर। तो ये वाले निकाल देते हैं वायर। सलमान भाई का बिल देखो, इनका बिल फाइनल कर इनकी कुछ चीज़ें adjust- ये वो है जो हमने कार्ड में भी ऐड करते हैं, फिर वो हाँ तो भाई फाइनली बिल्ड जो है वो रेडी हो चुकी है। ठीक है, पहले मैं 5 बताया था, पर ये 5.5 लाख की बनी है। 3080 i7 13 जनरेशन Z790 80 850 80 प्लस प्लाटीनम असूस्ट्रिक्स की जो सप्लाई है रॉक की, और XPG का केस है। कंप्लीट बिल्ड की जो कॉस्ट है 5,50,000 रुपये है। अगर आपने भी इस तरह की बिल्ड बनानी है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी अगर वर्किंग की बात करें तो एनिमेशन में हाई एंड एनिमेशन कर सकती है, एंड 4K गेमिंग कर सकते हो इजीली 80 to 100 FPS के ऊपर हर तरह की गेम को चला लेगा। बट ये वर्किंग के लिए पीसी बन रहा है 3D के काम के लिए, और ये भी गुजरांवाला बाहर जा रहा है, बस भाई ने निकलना है। तो आज के काफ़ी वीडियो लगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगर आपने बिल्ड बाय करनी है तो व्हाट्सअप करें 0611526682, या फिर कॉल कर सकते हैं 0516122730। और उसके अलावा हमारी वेबसाइट भी है, तो आप विजिट कर सकते हैं। मेंशन कर देना नीचे चीज़ें जो भी होंगी, ठीक है ना। तो दैट्स इट, बस इस प्लेट को पैक करेंगे और अभी डिलीवर करेंगे। बाकी अपने जो शॉट लेने हैं वो अभी लेंगे। तो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप डड्डू चार्जर गेमिंग स्टोर से कुछ भी बाय करना चाहते हैं तो नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या आप गूगल पे जाकर डड्डू चार्जर गेमिंग स्टोर भी सर्च कर सकते हैं। उनकी तमाम इन्फॉर्मेशन स्क्रीन पे आ जाएगी। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।